बुल सच्चे दरवार की जै बहु सियापत राम चंद्र की जै लोग नरा मैं राजुकर बहुत भरत पर प्रीत रामा बहुत भरत पर प्रीत मैं बड़ चोट बिचार जिय करत रहुन परीत सियाबत राम चंद्र बद जै जनाम संकर रियों जै जै सिया राम राम को राज्जी का लोग नहीं है और भरत पर उसका बड़ा ही प्रेम है मैं ही अपने मन में बड़े छोटे का विचार करके राजनीत्ति का पालन कर रहा था बड़े को राज्जी लग देने जा रहा था तो राम चपत सत कहुं सुभाव। राम मात कचु कहुं न काव। मैं ताब कीन तो हे बेनु पूछे ते परे उमनो रतु चूचे राम की सौवार सोकन्द खाकर मैं सौभाब से ही कहता हूँ कि राम की माता कौसल्या ने इस बिसे में मुझसे कभी कुछ नहीं कहा अवस्य मैंने तुमसे बिना पूछे है सब किया इसी से मेरा मनुरत खाली गया तो रेसे परे हारो आवा मांगा लजाजू कशु दिन गए बरत जुवराजू एक बात मोह दुख लागा वर दूसर असमंज असमांगा अब क्रोध छोड़ दे और मंगल सा सज कुछी दिनों बात भरत जुवराज हो जाएंगे एक ही बात का मुझे दुख लगा कि तुने दूसरा वर्दान बड़ी अर्चन का मांगा आजाहूं हिर्दाया जरत ते आँचारे से परहास के सांच उजांचाू कहो ताजिरोस राम अपरादू सबको कहराम सुठिजादू उसकी आँच से अब भी मेरा हिर्दय जल रहा है यह दिल्लिगी में क्रोध में अतवा सच्मुची वास्तव में सच्चा है क्रोध को त्याक कर राम का अपराद तो बता दे सब कोई तो सो कहते हैं कि राम बड़े ही साधू है तो तुहूं सराह से करसे सनेव अबसुरि मोहि भयाव सन्देव जास जवाओ अरेहन कूला सोके में करेहे माते प्रतु कूला तू स्वैंबी राम की सराहना करती और उन पर सनेव किया करती थी अब यह सुनकर मुझे बड़ा संदेव हो गया है कि तुमारी प्रसंसार स्नेक कहीं जुटे तो न थे जसका सवभाब सत्रु को भी अनकूल है वो माता के प्रतु कूल आसर क्यों न करेग रोजनी क्यों करेगा हसी और क्रोध छोड़ दे और विवेक उचित अनुचित विचार कर वर्मांग जिससे अम में नेत्र भर कर भरत का राज्या भी से एक देख सकूँ तो जिये मेन बरो बारे भी ना माने बेन बने को जिये दुख दी ना कहां हो दुवाओ ना चलो मन माई मसली चाहे बिना पानी के जीती रहे साम भी चाहे बिना मनी के दीन दुखी होकर जीता रहे पर तो मैं स्वबाब से ही कहता हूँ मन में जराबी छल रख कर नहीं कि मेरा जीवन राम के बिना नहीं है तो समोजे देखो कि जीय प्रिया प्रवीना जीवन राम दरस आधीना सुने मरा दुबाय चरना को मते आते जहराई मना हो अनाला आहो ते ग्राथ पराई ये चतुर प्रिये जी में समझ देख मेरा जीवन सी राम के दरस न के अधीन है राजा के कोमर बचल सुनकर कुर्बुद्धी के कई अत्यनत जल रही है मानो अगनी में घी की आहोतियां पड़ रही है तो कहां है कराहो के न कोटे उपाया इहान लागे राओ रिमाया देहों किलेहों अजा सुकरेनाई मोहिन बहुत प्रपंचे सुहाई के कई कहती है आप करोणों उपाय क्यों न करें यहां आपकी माया चालवाजी नहीं लगेगी या तो मैंने जो मागा है सुदीजिए नहीं तो नहीं करके अपयस लीजिए मुझे बहुत प्रपंच बखेडे नहीं सुहाते तो रामजादो तो मजादो सयाने रामा तो भले सब पही जाने जस कोसेला मोई बलदा का जत तसपल उनाई देव करिदा का राम साधू है आप सयाने साधू है राम की माता भी भली है मैंने सब को पहचान लिया है कोसला ने मेरा जैसा भला चाहा है मैं भी साका करके याद रखने योग उन्हें वैसा ही फल दूगे सबेरा होते ही मुनी का वेस धरकर याद राम बन को नहीं जाते तो हे राजन मन मैं निश्या समझे लिये कि मेरा मरना होगा और आपका अफ्यास तो असकाए कोटे लग भै योठे डाडी मान रोसत रंगे ने वाडी पाप पहार प्रकट भई सोई बरी क्रोध जल जाए न जोई ऐसा कहकर कोटेल कहकई उठखड़ी हुई मानो क्रोध की नदी उमट रही हो वो नदी पाप रूपी पहार से प्रकट हुई है और क्रोध रूपी जल से भई है ऐसी भयानक है कि देखी नहीं जाती दोवर कूल कठन हट धारा बमर कूबरी बचन प्रचारा धाहत भूपरूपतर मूला चली बेपत वारे जे अनुकूला दोरोबर्दान उस नदी के दो किनारे हैं केके का कठन हटी उसकी तीब्र धारा है अकूरी मंत्रा के बचनों की प्रेड़ना ही बमर है वह क्रोध रूपी नदी राजा दसरत रूपी ब्रक्ष को जड़ मूल से ढाती हुई बिपत्ती रूपी समुद्र की ओर सीधी चली है लखी नरेस बात फोरे सांची तिय में समीच उसी सपरनाची गहे पाद बेनाय की नवे ठारी जने देन कर कोले हों से कुठारी राजा ने समझ लिया कि बाप सच्पुच वास्तव में सच्ची है इस्त्री के बहाने मेरी मिर्ट्वी सिर्पर नाच रही है तदनतर राजा ने केकई के चान पकड़ उससे बिठा कर बिंती की कि तू सूर्य कुल ब्रक्ष रूपी के लिए कुलारी मदवन तमाग मात वही देव तो ही राम बेरजन मारत मोई राख राम कउचे तेवाती नाहें तजरें जनम भरे चाती कि तू मेरा मस्तग मांग ले मैं तुझे अमीर देदू पर राम के ब्रह में मुझे मतमार जिस किसी प्रकार से हो तू राम को रख ले नहीं तो जनम भर तेरी चाती जलेगी तो देखी व्यादे असाद म्रपो परेउधर नदुने साथ रामा परेउधर नदुने मात कैत पर परम आरत वचना राम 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 रगुनाद सिया बते राम चंद्रवद जै जनम संकर रियों जै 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 सिया राम राजा ने देखा कि रोग असाद्ध है तब वो अत्यन था आरत वानी से हाराम हाराम हारुणाद कहते हुए सिर्पीत का जमीन पर गिर पड़े तब याको लराओ सितेले सब गाता करेने कलप तर मना हुने पाता कंठ सूख मोख आवनवानी जनो पठीन दीन विन पानी राजा व्याकुल हो गए उनका सारा सरीर सिधिल पड़ गया मानो हतनी ने कलप रक्ष को खार भ्यका हो कंठ सूख गया मुख से बात नहीं निकलती मानो पानी के बिना पहना नामक मचली तडप रही हो तपने कह कट कठोर कईके मन हुधाय महु आहुर दे के कई फिर कडवे और कठोर बचन बोली मानो घाब में जहर वर रही हो कहती है कि जो अंत में ऐसा ही करना था आपने मांग मांग किस बल पर कहा था तो दोए कि होए एक समय भुवाला सम तटाए फुलाओ भुगाला दाने का ओ वह अरो क्रपनाई हो है कि खेम कुसल रहुताई ए राजा ठाका मार कर हसना और गाल भुलाना क्या दोनों एक साथ हो सकते हैं दाने भी कहाना और कंजूसी भी करना क्या रजपूती में छेम कुसल भी रह सकती है लडाई में बादरी भी दिखा में और कहीं चोट भी ने लगे तो छाण हो वाचनों के धीर जुधर आउं जैने अब लाजे में करूना कर आउं तनोती अतनय दाम धनो दरती सत्यसांद कहूत्रन सभवरनी या तो वचन प्रतज्याई छोड़ दीजिए या धैरधान कीजिए यो असहाय इस्त्री की भाती रोये पीटिये नहीं सत्यब्रती के लिए तो सरीर इस्त्री पुत्र धन गर और प्रत्वी सब तिनके के बरावर कहे दे तम्मारा मवचन सुनेडाव का कऊ कचो दोसन तोर रामा कच्छू कह कच्छू के कई के मरम भेदी बचन सुनकर राजा ने कहा कि तू तो चाहे कहे तिरा कुछ भी दोस नहीं है मेरा काल तुझे मानो प्रसाच होकर लग गया है वहीं तुससे यह सब कहला रहा है तच्छाता नभाराता भूपताई वोरें बेद बस कुमत बसी जी जी तोरें सो साब मोर पाप परिनाम वयव कुठा हर जेह बेदेवाम भरत तो भूल कर भी राजपत नहीं चाहिए होन हर वस तेरे ही जी में कुमत या वसी यह सब मेरे पापों का परिनाम है जिससे कुमत में बेमों के बिधाता विपरीत हो गया तो सुबा साब से यह फेरे अवद सुवाई सब गुन धाम राम प्रभूताई करे हाँ वाए सकल से वकाई तेरी उजाड़ी हुई है सुन्दर अयोत्या फिर भली वहांती बसेगी और समस्त गुनों के धाम सी राम की प्रभूतावी होगी सब भाई उनकी सेवा करेंगे और तीनों लोकों में सी राम की बढ़ाई होगी तो रकलंक मोर पचितावू मुए उन में तेन जाएं कावू केवल तेरा कलंक और मेरा पस्तावा मंडे पर भी नहीं मिटाएगा या किसी तरह नहीं जाएगा अब तुझे जो अच्छा लगे वही कर मुझ च्पाकर मेरी आँखों की ओट जा बैठ अर्थात मेरे सामने जर्जा मुझे मून तिखा तो जवा लगे जियों काव कर जोरी तब लगे जाने का चुका सिभोरी फिरे पच्छिते हां से आन्त वागी मेरे से गाए नहारू लागी मैं हाथ जोड कर कहता हूँ कि जब तक मैं जीता रहूं तब तक फिर कुछ न कहना अर्थाद मुझे न बोलना अरिय वागी नहीं फिर तु अन्त में पस्ताई जो तु नहारू तांत के लिए गाए को मार रही है तो मांगा लवावानाय आवांगा लवारी द्रभवों सुधा सरदज रूब्यारी चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकेन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जैसी आराम लिखें जैसी आराम जैसी आराम लोगा वेल झैसी आराम लुब्यारी चैनल को सब्सक्राइब करें लिए ट्रभवज़ा देंटी को सब्सक्राइब करें दो बॉक्राइब